क्या आप लिमिटेड स्पेस या ट्रैवलिंग के दौरान कपड़ों की वॉशिंग प्रॉब्लम से परेशान हैं? THE स्टाइल सूत्र पोर्टेबल मिनी वॉशिंग मशीन आपके लिए एक शानदार इक्विपमेंट है। ये लाइटवेट और कॉम्पैक्ट गैजेट आपकी डेली लॉन्ड्री नीड्स को बेहद आसान और कन्वीनियंट बनाता है। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। 10 लीटर्स कैपेसिटी एंड टॉप लोड डिजाइन। इस वॉशिंग मशीन की बेहतरीन 10 लीटर्स कैपेसिटी इसे स्मॉल आइटम्स जैसे अंडरवियर, सॉक्स और एक्सक्लूसिव बेबी क्लोथ्स धोने के लिए एकदम परफेक्ट बनाती है। इसका टॉप लोड बकेट डिजाइन बेहद यूजर फ्रेंडली है, जिससे आप आसानी से बिना किसी तकलीफ के कपड़े लोड कर सकते हैं। कृपया ध्यान दें कि ये हैवी क्लोथ्स के लिए डिजाइन नहीं की गई है, बल्कि डेलिकेट आइटम्स की जेंटल और सेफ वॉशिंग के लिए यह एक बेहद रिलायबल और आइडियल गैजेट है। प्रीमियम बिल्ड एंड एलिगेंट कलर ऑप्शंस। इस इक्विपमेंट का आउटर बिल्ड बेहद स्लीक और मॉडर्न है। इसकी शानदार ग्लॉसी फिनिश और प्रीमियम ABS मटेरियल इसे लंबे समय तक चलने वाली ड्यूरेबिलिटी प्रदान करते हैं। ये मल्टीपल ब्यूटीफुल कलर ऑप्शंस जैसे ब्लू, व्हाइट और पिंक में इजीली अवेलेबल है, जो आपके रूम या बाथरूम के इंटीरियर एस्थेटिक को ब्यूटीफुली एनहांस करता है। इसका स्लीक मेटालिक रिम और ओवरऑल बॉडी डिजाइन इसे एक बेहद प्रीमियम और स्टाइलिश लुक देते हैं। सेमी स्लोप टर्बाइन एंड शॉक वेव टेक। बेहतरीन क्लीनिंग के लिए इसमें एक एडवांस्ड सेमी स्लोप टर्बाइन डिजाइन दिया गया है, जो बिल्कुल हैंड रबिंग वॉशिंग को सिमुलेट करता है। ये फॉरवर्ड और रिवर्स वॉशिंग मोशन के जरिए कपड़ों को जेंटली साफ करता है, जिससे कपड़ों का वेयर एंड टियर बिल्कुल कम होता है। इसके अलावा इसकी सुपर शॉक वेव टेक्नोलॉजी पानी में काउंटलेस माइक्रोन लेवल बबल्स क्रिएट करती है, जो जिद्दी डर्ट को गहराई से पील ऑफ करके शानदार वॉशिंग परफॉर्मेंस इंश्योर करती है। कॉम्पैक्ट फुटप्रिंट फॉर लिमिटेड स्पेसेस। ये स्मॉल और लाइटवेट वॉशिंग मशीन खासतौर पर लिमिटेड स्पेस वाले एरियाज के लिए एक बेहतरीन सोल्यूशन है। इसे आप बड़ी आसानी से अपने लिविंग रूम, डोम्स, कॉम्पैक्ट अपार्टमेंट्स या मोटर होम्स में सेटअप कर सकते हैं। ट्रैवल, बिजनेस ट्रिप्स और कैंपिंग के दौरान भी ये पोर्टेबल गैजेट आपकी पर्सनल लॉन्ड्री नीड्स को पूरा करने में पूरी मदद करता है, जिससे आपका ओवरऑल वॉशिंग एक्सपीरियंस हर जगह एकदम स्मूथ और हैसल फ्री बना रहता है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।